अगर सामने आप देखोगे ना, हिमालय दिखते हैं इधर, लेकिन अभी थोड़ा बादल है, बट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये पहाड़, तो वो हिमालय ही है। यहाँ से देखो कितना सुंदर दिखाई जा रहा है, पूरा हिमालय बैंड दिखती है ये, यहाँ से लेकर ये यहाँ तक, बिल्कुल सुंदर और बिल्कुल साफ दिखता है। अभी तो थोड़ा बादलों का, बारिश का टाइम है ना, लेकिन इतना नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ से पूरा साफ दिखाई जाता है। ये देखो पीछे के पहाड़ दिख रहे होंगे, ये हिमालय ही है। आगे से बादल लगे हैं तो दिखाई नहीं जा रहा है इतना, और ये कितना दूर है हमसे, लेकिन बहुत ऐसा लगता है कि बहुत पास ही है, बहुत सुंदर है।